गाइस जब हम स्नीज करते हैं तो हम ब्लेस यू कहते हैं। उसके बाद मतलब जैसे मैंने स्नीज किया तो सामने वाला जो मेरा पर्सन होता है वो कहेगा ब्लेस यू। तो गाइस आपको पता है ब्लेस यू ऐसा क्यों कहा जाता है जबकि हम स्नीज कर रहे हैं? मैं आपको बता देता हूँ गाइस। गाइस एक्चुअली ब्लेस यू इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब लोग हम स्नीज करते हैं तो हमारा जो हार्ट होता है वो 1 मिली सेकेंड के लिए बीट करना स्टॉप कर देता है। गाइस क्या आपको ये बात पता थी? अगर नहीं पता थी तो गाइस वीडियो कर देना, लाइक, चैनल कर देना सब्सक्राइब, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।